إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین, انسان کے اندر کچھ ایسے رویے پائے جاتے ہیں, کچھ ایسے ہیبٹس یا آج کے دور میں کہہ لیجئے کہ جسے اخلاق کا نام بھی دیا جاتا ہے, اس کے لیے صحیح لفظ اردو میں رویہ کہا جاتا ہے, اسے بیہیویئر جسے آج کی انگریزی زبان میں زیادہ تر استعمال کرتے ہیں. انسان کے اندر کچھ ایسی چیزیں ہیں پائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے انسان خود اپنی خوشیوں کا دشمن بن جاتا ہے. یوں تو انسان کا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے, اور آپ میں سے ہر کوئی یہ بات جانتا ہے, یہ بات آپ سنتے رہتے ہیں, قرآن میں جگہ جگہ ذکر ہے اس کا, احادیث میں اس کی صراحت ہے, اور باقاعدہ خطبوں میں بیانوں میں آپ سنتے رہتے ہیں کہ ہمارا سب سے بڑا دشمن, کھلا ہوا دشمن ہمارا شیطان ہے. لیکن یہ ہمارا دشمن اس نے کچھ اپنی فوج بنا کر کے رکھی ہے, اور یہ فوج ہمارے خلاف کام کرتی رہتی ہے. تو کچھ اس کی چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے اندر خود پیدا کر دی جاتی ہیں, شیطان کی طرف سے وہ چیز داخل کر دی جاتی ہیں, اور وہ چیزیں ہماری دشمن بن جاتی ہیں. تو آج کی اس خطبے میں ہم اس سلسلے کی تین باتیں آپ کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش کریں گے. تین جو ہے ایسے منفی قسم کے رویے ہوتے ہیں جو انسان کی اپنی خوشیوں کے خود دشمن بن جاتی ہے. ایک اس میں سے بڑی چیز ہے, اس کو ناشکرہ پن اردو میں کہا جاتا ہے. ناشکرہ پن ایک ہوتا ہے شکر گزاری, اور اسی کے مقابلے میں اسی کا جو اپوزٹ ہے وہ کیا ہوتا ہے, ناشکرہ پن انسان کے اندر آ گیا. ایک رویہ ہے یہ ناشکرہ پن کا رویہ. ایک دوسری چیز ہم اسے اردو میں وہم کہتے ہیں, اور تیسری چیز شک جسے ہم کہتے ہیں. وہم, شک اور ناشکرہ پن, یہ تین ایسے منفی قسم کے رویے ہیں انسان کے جو خود اس کی اپنی خوشیوں کے دشمن ہیں. اور یہ تین ایسی چیزیں کہ کبھی انسان کو سکھ کا سانس لینے نہیں دیتی, اور ہمیشہ انسان اس کو لے کر کے پریشان رہتا ہے. خود وہ پریشان رہتا ہے, اندر سے پریشان رہتا ہے, خود پریشان رہتا ہے, دوسروں کو بھی پریشان کرتا ہے, لیکن سب سے پہلے وہ خود پریشان ہوتا ہے. یہ تین قسم کے یہ رویے یہ انسان کے اندر جنم کہاں سے لیتے ہیں, پیدا کہاں سے ہوتے ہیں, پہلے اس کا سورس کیا ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں, سب سے پہلی چیز اس میں یہ ہوتی ہے کہ انسان کے اندر ایک فیلنگ ہوتی ہے. کبھی کہتے ہیں آپ گڈ فیلنگ, بیڈ فیلنگ,
अच्छे एहसास, बुरे एहसास, ये फीलिंग होती है। और इसी फीलिंग के नतीजे में इंसान के अंदर होता है, उसको थॉट कहा जाता है, सोच। सोच कभी भी इंसान के अंदर जो पैदा होती है वो फीलिंग का नतीजा है। जो फील करता है फिर उसी से उसके अंदर वो सोच पैदा होती है, और उस सोच के नतीजे में ये रवैये बनते हैं जिसे बिहेवियर कहा जाता है। ये वहम, शक, नाशुक्रापन ऐसा नहीं है कि बस ऐसे ही आ जाता है, नहीं, कहीं ना कहीं इंसान की सोच वैसी होती है, उसी सोच के नतीजे में ये चीजें पैदा होती है। तो उस सोच के नतीजे में शैतान कोशिश करता है कि कहीं ना कहीं ये चीज उसके अंदर डेवलप कर दे। पहले तो ये चीजें पैदा होती है, डेवलप करने का काम शैतान का होता है, वो शैतान इसे डेवलप करता है। मैं इसको थोड़ी मिसालों के साथ, वहम, शक और नाशुक्रापन, ये तीन चीजें इसको मिसालों के साथ आपको समझाऊंगा अहादीस की रोशनी में, और इससे बचना कैसे है, साथ में हर एक चीज का जिक्र भी इंशाल्लाह आएगा। सबसे पहली बात यह कि इंसान के दिल में ख्याल आता है, शक सा होता है, वहम होता है। इंसान एक तो पूरा वहमी बन जाता है, हम उसकी बात बाद में करेंगे, जो ये डेवलप चीज हो जाती है, शैतान उसको डेवलप करता है तो वहमी बन जाता है। लेकिन वहम ये हर एक के अंदर आता है, शक की सुई हर एक के अंदर कहीं ना कहीं पैदा होती है और आती है। और ये दो ऐसी बीमारियां हैं कि उर्दू में ये जुमला बड़ा मशहूर है उर्दू में कि शक का इलाज तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं था, इसका इलाज कहीं ढूंढने जाएंगे तो आपको कहीं भी ये इलाज नहीं मिलेगा। ये इलाज अगर हमें ढूंढना है तो किताब और सुन्नत से ही ढूंढना है, कहीं किसी डॉक्टर के पास इसका कोई इलाज नहीं होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का फतह हो गया तो मक्का फतह होने के बाद उसके बाद के जो थे आगे जो है हवाजिन का एरिया था, फिर ताइफ का एरिया था, वो सारी चीजें एक साथ ही जुड़ी हुई है। तो इस इलाके में जब ये इलाके फतह हुए तो काफी माले गनीमत भी आया। माले गनीमत, जो दुश्मन का माल हाथ लगता है जंग में उसी को माले गनीमत कहा जाता है। तो काफी माले गनीमत भी हाथ आया था। माले गनीमत का पांचवा हिस्सा अल्लाह और उसके रसूल के लिए होता है, उसके चार हिस्से जो मुजाहिदीन होते हैं उनमें तकसीम कर दिए जाते हैं, लेकिन उसका पांच में से एक हिस्सा बैतुल माल में आता है जो अल्लाह और उसके रसूल के लिए। मतलब यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको जहां मुनासिब समझते हैं वहां खर्च करेंगे। और इसी तरीके से आपकी वफात के बाद आपके जो खलीफा हैं उसके बाद जितने भी उमरा बनेंगे तो वो जहां मुनासिब समझेंगे वहां पे उसे खर्च करेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ उस वक्त काफी माल लगा, काफी माले गनीमत मिला। तो जो नए नए मुसलमान हुए थे, मक्का फतह हुआ तो आप जानते हैं कि काफी लोग मुसलमान हुए थे, काफी लोग इस्लाम में दाखिल हुए थे। तो कुरैश के वो लोग जो अभी नए नए मुसलमान हुए थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये माले गनीमत उनके दरमियान तकसीम कर दिया। जो माले गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का हिस्सा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये माले गनीमत तकसीम कर दिया, कुरैश के जो नए नए मुसलमान हुए थे उनके दरमियान जो है तकसीम कर दिया। इसको अरबी में तालीफ़ कल्ब कहते हैं। इसका मतलब यह होता है कि उनका दिल इस्लाम पर जोड़े रखने के लिए उनके दरमियान ये माल आपने तकसीम कर दिया। उसके बाद अंसार सहाबा ने जब ये देखा तो उनको एक फीलिंग आई। ये जो आपको वहम, शक और नाशुक्रेपन की जो बात कर रहा था मैं आपको, कि कोई चीज कैसे इंसान के अंदर पहले फीलिंग आती है किसी चीज की, फिर शैतान उसे डेवलप करता है। तो सहाबा जो अंसार सहाबा थे उनके अंदर ये फीलिंग आई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के लोगों को तो दिया माल और हमें नहीं दिया,
हम अंसार मदीने के रहने वाले, हमने तो बहुत साथ दिया प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इस दीन का बड़ा साथ दिया और हमने तो बड़ी मदद की और हमेशा बढ़ चढ़ करके हमने दीन की खिदमत की है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुछ नहीं दिया, सिर्फ कुरैश के लोगों को दिया। ये फीलिंग होती है इंसान के अंदर, आती है, ये इंसानी फितरत है। यहां तक किसी के अंदर भी चीज आ सकती है ये, और ये बड़ा अहम जो है मेरे भाइयों मौका होता है कि कैसे इसका इलाज किया जाए, वक्त पर कैसे इसको खत्म किया जाए और शैतान को बीच में आने का मौका ना दिया जाए। यही चीज जब वक्त पे खत्म नहीं की जाती है, जो वहम आया, जो शक आया, जो एक ख्याल आया, एक बुरा सा ख्याल दिल में पैदा हुआ, अगर उस पर वक्त पर उसे खत्म नहीं किया गया तो बाद में यही चीज इंसान को शक्की वहमी बना देती है किसी भी मामले में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंच गई कि अंसार सहाबा को ये चीज बहुत बुरी लगी है, उन्होंने इसे फील किया है कि हमने कुरैश को दिया, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के लोगों को तो दिया, अंसार को नहीं दिया है, तो उनको ये चीज जरा बुरी लगी है। इसका इलाज मेरे भाइयों यही है, फौरी तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाया, अंसार सहाबा को बुलाया, यही इलाज है इसका, फौरी तौर पर बुलाया। और बुला करके सबको एक जगह पे जमा करके आपने कहा उनके सामने, ये बात रखी कि मुझ तक आप लोगों के ताल्लुक से ये बात पहुंची है कि आप लोगों को ये चीज अच्छी नहीं लगी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को तो दिया लेकिन अंसार सहाबा को छोड़ दिया, और आपका ये ख्याल है कि आप लोग तो जो है बड़ी खिदमत किए हैं दीन की, और जब मौका होता है तो खिदमत हमसे ली जाती है, और जब देने का मामला होता है तो कुरैश को दिया जाता है, हमको नहीं दिया जाता, इस तरह की फीलिंग आप लोगों के अंदर आ गई है। और मेरे मुझ तक ये बात पहुंची है, क्या ये सही है? रावी हदीस की रिवायत करने वाले कहते हैं ये सच्चे लोग थे, सहाबा थे, सच्चे लोग थे, जो दिल में है वही जबान पर भी उनके होता था। उन्होंने फौरन कहा बिल्कुल आपको सही बात आप कह रहे हैं, जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सही है, हमने ये फील किया है, हमने ये महसूस किया है, हमें ये चीज महसूस हुई है। झूठ बोलने का मामला नहीं, लगी लिपटी बात करने का नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा था नहीं, ऐसा कुछ लोगों ने कहा होगा हमको सही, ये इस तरह की बात लगी लिपटी जो आज का हमारा आम जो है दस्तूर है, वो ऐसा सहाबा का तरीका नहीं था। वो बात जो भी करते थे साफ साफ करते थे, और साफ साफ बात करने का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि जो हालात होते हैं उसमें अगर कहीं थोड़ी बहुत भी खटास आई है तो सब की सब दूर हो जाती है फौरन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पूछा तो उन्होंने कहा हां ये चीज हमें फील हुई है, तो आपने फिर उसकी वजाहत कर दी, आपने उसे क्लियर किया, वजाहत क्या कर दी आपने, कहा ये जो हम किसी को दे रहे हैं और किसी को नहीं दे रहे, हमने कुरैश को दिया और आप लोगों को नहीं दिया, आए अंसार साहबा कहा आप लोगों को नहीं दिया, तो ये इस वजह से नहीं है कि कुरैश के लोग ये मुझे ज्यादा पसंद हैं और आप लोग पसंद नहीं है, ऐसा नहीं है मामला, ये हमारा देना पसंदीदगी की अलामत नहीं है, ये हम किसी को दे रहे हैं तो सिर्फ इस वजह से दे रहे हैं कि हम ये समझते हैं कि इनका ईमान अभी इतना मजबूत नहीं है, और किसी को नहीं दिया है तो इस वजह से नहीं दिया है कि हमें ये यकीन है कि इनका ईमान इतना मजबूत है कि ये लोग कभी भी दीन से फिरने वाले नहीं है। कहा ये मत समझना कभी कि ये जो हमने दिया है इसका ताल्लुक
पसंदीदगी से है, मोहब्बत से है, तो ऐसा नहीं है। फिर आपने अपने इन सहाबा के दरमियान ये बात कही, कहा ऐ अंसार सहाबा, अगर पूरे लोग एक तरफ चले, अंसार के लोग एक दूसरे रास्ते पर चल रहे हैं, तो मैं अंसार के साथ चलने को पसंद करूंगा। मेरे दिल में आप लोगों की इतनी मोहब्बत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अपनाइयत को जाहिर किया, मोहब्बत को जाहिर किया, और कहा कि ये देना ये एक अलग मकसद के तहत था, इसका ताल्लुक पसंदीदगी से। ये चीज आपने कह दी, अंसार खुश हो गए, उनके दिल में एक तरह का जो एक शक की जो सुई आ गई थी, एक वहम जो आ गया था, वो वहम खत्म हो गया। यही मेरे भाइयों इसकी सबसे अहम चीज होती, यही उसका सबसे अहम इलाज। शौहर और बीवी एक साथ रहते हैं, उनके दरमियान ये मसाइल बहुत होते हैं, और ये पेश करने की अहम वजह यही है, आज के खुतबे में जो मैं ये बातें पेश कर रहा हूं, तो इसकी अहम वजह यही है कि शौहर और बीवी के ताल्लुकात को लेकर के आजकल बड़ी कसरत से लोग सवाल करते भी रहते हैं और पूछते भी रहते हैं। अभी जुमे से पहले ही एक साहब ने हमारे सामने ऐसी बात जिक्र की, शौहर और बीवी के ताल्लुकात नॉर्मल नहीं होते, कहीं ना कहीं कुछ खटास आ जाती है, ताल्लुकात खराब हो जाते हैं, कभी जो है नौबत तलाक की, कभी नौबत जो है खुला जो है मांग रहे। तो ये सब चीजें जो होती हैं, क्या होता है इसमें कहीं ना कहीं इंसान से, कि ये जो नाशुकरापन, शक, वहम, ये जो तीन चीजें हैं ना, इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है इससे। कहीं न कहीं शक की सुई आ जाती है, वहम पैदा हो जाता है, पहले बैड फीलिंग होती है, उसके बाद बुरी सोच पैदा हो जाती है, उस बुरी सोच के नतीजे में इंसान के अंदर वहम और शक पैदा हो जाता है, और जब ये वहम और शक शैतान आकर के उसे डेवलप कर देता है, तो फिर आखिर में नतीजा ताल्लुकात खत्म होने के अलावा और कोई नहीं होता। तो शुरुआत जहां से होती है, असल इलाज वहीं पे करना है। जब कहीं भी ऐसी कोई चीज पैदा हो जाए, तो उसका हल यही है कि जिनकी तरफ से कोई शिकायत आई है, सामने बैठा करके उनको उस मसले को हल किया जाए। आपके बारे में ये चीज आई है, क्या आपने ऐसी बात कही है, क्या आपने ये बात कही है, इन्होंने ये बात आपके बारे में जिक्र की है और मुझ तक ये बात पहुंची है, जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मामले को क्लियर किया वहीं पर उस सिलसिले को क्या कर लीजिए, हल कर लीजिए। शैतान को मौका मत दीजिए कि शैतान किसी भी तरह से इंटरफेयर करके वहमी और शक्की बना दे। दूसरी मिसाल आपके सामने पेश की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा मस्जिद से आप इतिकाफ में बैठे हुए थे, आपकी बीवी अम्मा सफिया रदी अल्लाहु ताला अन्हा आपसे मिलने आई, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से निकले कि उनको उनके घर के दरवाजे तक पहुंचा करके वापस आ जाए। घर में तो नहीं जाएंगे, घर से जो है दरवाजे तक पहुंचा करके वापस आ जाए। रात का वक्त था, आप गए चुके, वह अंधेरा होता था, चीज पूरे तरीके से अंधेरे में नजर नहीं आती है, तो आपने जब उनको ले जाते हुए जो है दरवाजे तक छोड़ने के लिए आप जा रहे थे, तो दो सहाबी वहां से गुजरे। उन्होंने ये देख लिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और साथ में एक खातून है। खातून कौन है वो पता नहीं, आपको देख करके जरा तेजी से वो रास्ता जो है बदल करके कदम जो है वो आगे तेजी से कदम आगे बढ़ाए। अल्लाह के रसूल सल्लम ने उनको बुलाया, कहा सुनो इधर आओ, ये मेरी बीवी सफिया है,
ये मेरी बीवी सफिया है। आप सोचेंगे कि इसकी जरूरत क्या थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ना उन दोनों सहाबी ने कुछ कहा नहीं, सिर्फ देखा जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और आपके बारे में किसी के जहन में क्या बुरा ख्याल आएगा। लेकिन इसके बावजूद भी आपने उनको रोक करके कहा ये मेरी बीवी सफिया। उनको फील हुई चीज ये कि ये जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम आपके बारे में कुछ बुरा तसव्वुर कर सकते हैं? ये जो ठाट जिसे कहते हैं सोच जो है, क्या हमारे दिल में आपके ताल्लुक से कोई ऐसी गलत सोच आ सकती है? तो कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये बात तो है कि तुम नहीं सोचोगे, लेकिन तुम्हारे साथ जो शैतान है उस शैतान पर एतबार नहीं किया जा सकता। अल्फाज ये नहीं है जिसमें मैं उसका जो है आपको बता रहा हूं समझाने के लिए कि जो शैतान है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा शैतान के बारे में कि ये शैतान इंसान की रगों में खून की तरह दौड़ रहा है। तो मुझे ये डर हुआ कि कहीं तुम्हारे दिल में भी कोई शक कोई वहम ये न डाल दे। ये शैतान डाल देता है मेरे भाइयों, जहां ये डर है ना शक और वहम का, इलाज क्या है? फौरी तौर पर चीज वहां क्लियर कर दी जाए ताकि शक और जो है वहम का कोई भी, उसके लिए कोई भी जगह छोड़ी ना जाए। अगर हमने जगह छोड़ दिया तो फिर तो शैतान और राई का पहाड़ बना देगा। घरों के माहौल में भी ऐसा ही होता है, जब शौहर और बीवी के दरमियान कोई बात है तो हमेशा इन्हें खुद उसे हल कर लेना चाहिए, खुद बैठ करके उसके दरमियान जो भी है सोचना चाहिए। और अगर कहीं कोई चीज है कि नहीं खुद से हल हो रही है तो अल्लाह ताला ने जो तरीका बताया कि लड़की के घर वाले लड़के के घर वाले जो बड़े लोग हैं बैठ करके आपस में मसले को जो है सुलह सफाई के साथ हल कर ले, उसे क्या है असल परेशानी की वजह क्या है उसे खत्म कर लें, उसे जो है हल कर लें। ये तरीका बताया आपने, उसमें किसी और को खामखा में शामिल करना, किसी और के सामने बातें पेश करना, घर की बात है घर के अंदर रहे तो अच्छी बात होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत यही है, जब बैठ करके हल करेंगे जो शिकायतें हैं जो शिकवे हैं जो गिले हैं जो कहीं कहीं शक या शुबह है वो इंशाअल्लाह दूर हो जाएगा, क्लियर कर दे मामले को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यही था। तीसरी जो है मिसाल आपके सामने पेश करता हूं, एक तीसरी हदीस। हमें शैतान को मौका नहीं देना है उसके लिए, इंसान के अंदर ऐसे शक शुबहे पैदा होते हैं वहम जो है आता है, तो तीसरी जो है जगह बताता हूं आपको। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब तीन आदमी कहीं हों एक साथ एक मजलिस में तो दो आदमी सरगोशी न करे। हदीस के अल्फाज है ला यतनाजस इसनानी दून सालिस, कि जब तीन आदमी बैठे हुए हों तो ऐसा नहीं ना हो कि दो आदमी एक दूसरे के साथ कान में बिल्कुल करीब कान में मुंह के पास मुंह ले जाकर के कोई बात चुपके से कह दी, तीसरा आदमी ना सुनने पाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया इससे, कहा कि ऐसा मत करो। क्यों मना किया आप सोचेंगे, तो क्यों मना किया ये? क्योंकि पहली चीज जो उस तीसरे आदमी के दिल में आएगी, जो फीलिंग उसे होगी वो क्या है? बैड फीलिंग, जरूर ये बात मेरे बारे में कही जा रही है, ये बात मेरे बारे में है, इसी वजह से मेरे सामने नहीं कही गई, कान में कहने की वजह क्या है? तो ये मौका नहीं देना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, आप सरगोशी नहीं कर सकते ऐसे मौके पर, जो भी कहना है सब जो है तीन आदमी है सबके सामने बात हो, ऐसे अकेले कान में कहने की कोई जरूरत नहीं है। आपने उससे मना किया, इसकी वजह से पहले वो फीलिंग आएगी बैड फीलिंग, फिर वो सोच पैदा होगी कि ये लोग कुछ है जो मुझसे छुपाना चाहते हैं, आखिर ये लोग मेरे खिलाफ क्या साजिश कर रहे हैं। वो धीरे धीरे ये जो है शक पैदा होगा, उसको वहम होता जाएगा,
और अगर उसका इलाज नहीं हुआ तो उसके बाद जो भी चीज होगी उसमें सारी शक्ति सुई उन्हीं दो आदमियों की तरफ जाएगी जो किसी वक्त उन्होंने सरगोशी कर ली थी। इसीलिए वहीं पर उस सिलसिले का इलाज जो बताया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वहीं पर खत्म कर दो। ऐसा मौका ही मत दो कि शैतान बीच में आए और शैतान राई का पहाड़ बना करके लोगों को शक्की वहमी बना दे। अगर कोई शक्की वहमी है तो आप उसके साथ जिंदगी नहीं बसर कर सकते। एक ये तीन मिसालें हमने आपके सामने पेश की। ऐसे जब ढूंढेंगे तो बहुत सी हदीसों में इस तरह की हिदायत हमारे लिए मौजूद है। अब हम आते हैं इसकी तरफ। ये नाशुक्रापन, वहम, ये शक हदीसों की रोशनी में हमने आपको समझाया ये कि ये होता क्या है। उसके बाद कभी भी अपने आप को इससे बचाना। जब इंसान को वहम होने लगता है, शक होने लगता है, तो ये कहा जाता है, उर्दू में ये जुमला बड़ा मशहूर है कि इंसान फिर अपने साये से भी डरना शुरू कर देता है। और किसी को छोड़ो किससे, अपने साये से भी डर लगता है। साया भी अपना देख करके डर जाता है कि उसको शक होता है, वहम होता है कि जरूर कोई ना कोई मेरा दुश्मन है जो मेरे पीछे पड़ा होगा। हम क्या करते हैं आजकल, ये शिकायतें भी बड़ी कसरत से आती रहती हैं। कोई शख्स आएगा तो कहेगा कि मैं जो भी कारोबार करता हूं सब में मुझे घाटा होता है। किसी का ये मामला होता है कि मेरी बेटी का रिश्ता जहां कहीं से भी आता है, बात होते होते मुकम्मल होने से पहले रिश्ता कट जाता है, नहीं होता। कभी कोई और चीज होती है, किसी घर के बारे में कभी आदमी के जहन में ये चीज आ जाती है कि ये घर यहां कुछ ना कुछ है, इसी वजह से हमें ऐसा फील हो रहा है, हमें ऐसा महसूस हो रहा है। ये सब चीजें वहम में, ये शक इंसान को अंदर अंदर परेशान किए रहता है। यही वहम है, ये शक है। हमने कहा कि आपकी खुशियों का सबसे बड़ा दुश्मन यही है। ये चीजें कहां से आ जाती है? दो तीन काम किए, नाकामी हो गई तो क्या समझ लिए कोई जादू करा रहा, जिसकी वजह से ये हो रहा। रिश्ता नहीं हो पा रहा है तो किसी ने जादू किया है, रिश्ते की बंदिश है, इसी वजह से ऐसा नहीं हो रहा है, रिश्ता होते होते टूट जाता है। ये जो दिल के अंदर वहम पैदा हुआ, ये जो शक आया ना मेरे भाइयों, उसके बाद वो जो है आमिलों का चक्कर जो लगता है उसके पीछे, और फिर रुकिया शरैया के नाम पर जो दुकानें खुली हुई हैं उसके जो चक्कर लगते हैं मेरे भाइयों, फिर इंसान हमेशा परेशान रहता है। ये उसकी खुशियों के सबसे बड़े दुश्मन हैं। नहीं, जब भी ऐसा ख्याल आए, पहले ही जैसे ही दिल में ख्याल आया, ऐसा कुछ नहीं, अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश हो सकती है। होता है कभी इंसान को घाटा होता है, कोई काम करता है काम नहीं हो पाता है, अल्लाह ताला की तकदीर है, हुआ जो है कोई और काम करेंगे, कोई जगह इंसान को सूट नहीं करती है, ऐसा होता है, हुआ होगा, हम कोई और जगह देख लेंगे। लेकिन ये जो वहम आ जाता है इंसान को, फिर उसके बाद इंसान, हमने आपसे कहा एक नॉर्मल चीज होती है तो उससे भी डरना शुरू कर देता। अगर एक मिसाल दे आपको बताऊं तो एक मर्तबा ऐसा हुआ, ये सच्चा वाकया है, ये मैं कोई किस्से कहानी नहीं बयान कर रहा हूं, ये सच्ची बात। एक जो है जहां हॉस्टल में हम रहते थे वहां की जो है ये बात है, एक बिल्डिंग है उसमें हम रह रहे हैं, और उसी के बाद जो है बाजू में एक दूसरी बिल्डिंग थी, वो क्लासरूम और जो है दूसरी चीजें उसके अंदर होती थी। इस बिल्डिंग से रात में कई लोगों ने देखा कि दूसरी बिल्डिंग में रात में कुछ लोग चलते हैं, कुछ लोग आते हैं, नजर आते हैं।
और कई लोगों ने देखा ये, सबने ये कहा कि हां कुछ जो है कोई लोग जो है चलते हैं वहां पर नजर आते हैं ऐसे। उसके बाद ताला, उस बिल्डिंग में ताला रहता है क्योंकि क्लासरूम वगैरह है तो दिन में वो बंद रहते हैं, रात जो दिन में खुले रहते हैं रात को बंद रहते हैं। तो रात में ये देखते थे कि वहां कुछ चीजें, कुछ लोग चलते हैं आते हैं, कुछ लोग कौन लोग आते हैं। सुबह में जाकर देखते तो ताला तो वैसे ही लगा हुआ है, कोई चीज चोरी भी नहीं हुई है, न कोई आया है न कोई गया है, लेकिन रात में कुछ लोग वहां पे चलते हैं। बहुत परेशान हुए लोग इसको देख करके। गलत अकीदे के लोग जब होते हैं तो यही चीज यहां जरूर कुछ न कुछ है। उसके बाद आदमी डर के वैसे ही बैठ जाता है, वो अपने साए से भी डरने लगता है। मैंने आपसे कही जो शक्की और वहमी लोग होते हैं फिर उनका कोई इलाज नहीं होता है। उसके बाद यह हुआ कि इसकी तहकीक की जाए कि क्या वाकई है ऐसा कुछ। फिर रात को लोग जब जाकर के छत पर यहां से जो है गए देखने के लिए तो यहां से बताया हां हां उसमें कुछ लोग चल रहे हैं, ताला खोल करके लोग गए तो वहां तो कोई नहीं है, न कोई चल रहा है न कोई और चीज है, कुछ भी नहीं है। अब तो और भी ज्यादा यकीन हो जाएगा कि इसमें जीन रहते हैं, इसका मतलब इसलिए कि वो जीन ही होते हैं जो नजर नहीं आएंगे, उसके पीछे जो पड़ेंगे उसके बाद आप सोच सकते हैं कि क्या हालात होंगे। तो ये यहां से नजर क्यों आता है, बाद में फिर उसको और गहराई के साथ जायजा लिया गया तो पता लगा कि ये जो लोग यहां से चलते थे तो लाइट की वजह से वो साया इनका वहां पे चलता हुआ नजर आता था और कुछ नहीं था। तो ये चीज है, कभी इंसान गलत तसव्वुर जो है डालने के बजाय अगर वो वाकई माने में कि क्या चीज थी ये, है क्या चीज, अगर कहीं तहकीक करने जाएगा तो कहीं उसका अपना साया होगा और कहीं कोई रस्सी होगी वही उसको हिलती हुई नजर आ रही होगी, तो सांप नजर आ रहा होगा, कहीं कुछ और नजर आ रहा होगा। यही सब चीजें होती हैं, उसी को आदमी क्या समझ लेता है कि कोई कुछ करा रहा है और कहीं कुछ हो रहा है, ऐसा है वैसा है, और फिर आदमी हमेशा उसको लेकर के परेशान रहता है। इन चीजों से मेरे भाइयों बचना चाहिए। दिल में कोई ख्याल आया आप खुद जो है पढ़ करके फूंक लो, बस खत्म, किसी के पीछे मत जाओ। ये हमेशा इस बात को जो है नोट कर लो, और ये बहुत अहम चीज होती है कि हम एक इंसान हैं, बड़े कमजोर हैं, अल्लाह तबारक व ताला कवी है, अजीज है, हम उसके सामने लाचार हैं, बेबस हैं, मजबूर हैं। कोई भी परेशानी है तो अपनी इस परेशानी को, अपनी इस लाचारी को, उसी परेशानी और उस लाचारी के जज्बात के साथ अपने रब के सामने रखिए, उसके सामने पेश कीजिए। वो सारी चीजें हल करने वाला है, सारी चीजें दूर करने वाला है, लेकिन खामखा वो दिल में वहम पैदा करके, शक पैदा करके किसी चीज की तरफ जो है इस तरह से जाना, इंसान के लिए मेरे भाइयों बड़ी खतरनाक चीज होती है। ये उसकी अपनी खुशियों की सबसे बड़ी दुश्मन है। ये इंसान खामखा दूसरों के पीछे पड़ा रहता है कि ये मेरे दुश्मन है, बल्कि खुद उसका अपना दुश्मन खुद उसके अंदर मौजूद है। पहले उसको इसका इलाज करना चाहिए। घर के माहौल में हमने आपसे कहा कि ये चीज बहुत होती है। कभी आप जब देखें कि बीवी शौहर का मोबाइल चेक करने लगे या शौहर बीवी के मोबाइल को चेक करने, या और भी इससे बढ़कर के ये कि इस वक्त कहां गए, क्या हुआ, कहां थे, तो ये कहीं ना कहीं मेरे भाइयों शक और वहम जो है, ये बीमारी यही कहीं ना कहीं दिल के अंदर आती है। अगर उसका इलाज उसी वक्त नहीं किया गया, फौरी तौर पर क्लियर कर दे हम इस वक्त कहां थे, फौरी तौर पर वाजे कर दें कि हम कहां से आ रहे हैं। मसलन शौहर को कहीं गए तो लेट हो गए, तो अब इसका इंतजार ना करें कि बीवी पूछेगी तो कहेंगे उसको, साफ साफ कह दे, बता दें, वाजे कर दें कि आज फला काम था जिसकी वजह से मुझे देर हो गई। शक की सुई को कभी भी दिल के अंदर आने ना दे। अगर ये पैदा हो जाती है तो फिर शैतान उसको डेवलप करता है। ये इसको नोट कर लीजिए।
ये मामला शौहर के लिए भी है, बीवी के लिए भी है। और उसी के नतीजे में जब ये शक और वहम की बीमारी इंसान के अंदर पैदा हो जाती है तो उसके अंदर नाशुक्रापन आ जाता है, फिर उसे सामने वाले की खूबियां नजर नहीं आती, उसके एहसानात नजर नहीं आते, उसकी तरफ से की गई बहुत सारी चीजें जो उसके हक में हुई हैं पहले वो सब आदमी भूल जाता है। ये शक और वहम की बीमारी ऐसी बीमारी है मेरे भाई। फिर बीवी भूल जाती है कि शौहर ने उसके साथ क्या एहसान किए, शौहर भूल जाता है कि उसकी अपनी बीवी की क्या खिदमात रही है उसके लिए और किस तरह से उसने उसका साथ दिया है, सब कुछ आदमी भूल जाता है। और भूल करके क्या सोचता है, हमेशा दूसरे के बारे में सोचना शुरू कर देता है कि इसने मेरे साथ ये किया, मेरे साथ ये किया, मेरे साथ ये किया। नहीं मेरे भाइयों, शुक्रगुजारी के जज्बात पैदा करो, चाहे बीवी हो चाहे शौहर हो, अपने अंदर क्या है, शुक्रगुजारी के जज्बात पैदा करो। शुक्रगुजारी के जज्बात की क्या बात होती है, ये कि अगर आपको तकलीफ भी हुई है सामने वाले से तो उसका शुक्र अदा करो, ये सोच अपने अंदर पैदा कर लो, उसका शुक्र अदा करो कि चलो आपकी वजह से कम हमें ये तकलीफ तो है, इस तकलीफ पर अगर हमने सब्र कर लिया चलो आप सबब बन गए कि हमारे दर्जात में और इजाफा हो गया। इस शुक्रगुजारी के जज्बात है, ये अच्छी सोच होती है इंसान। कभी इंसान को किसी भी शख्स के ताल्लुक से अगर ऐसी कोई भी फीलिंग आती है कि ये आदमी हमारी हर हर बात पर तनकीद करता है, हमारी बुराइयां करता है, हमारे खिलाफ साजिशें कर रहा है, और भी बहुत सी चीजें हो सकती हैं, जैसे ही आपको पता लगा, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। शुक्रगुजारी के जज्बात क्या है, लाख लाख शुक्र है कि ऐसे तो कुछ लोग हैं जो मेरी तनकीद करते हैं, मेरी बुराइयां करते हैं, इन बुराइयां करने वालों से हमारा कोई नुकसान नहीं होने वाला, ये अच्छी सोच होती है इंसान की, हमारे दर्जात तो और ऊंचे हो जाएंगे। वो शुक्रगुजारी के जज्बात है, इसको परेशान होने के बजाय आदमी क्या करता है, चलो इसकी वजह से तो हमारे जज्बात, हमारे जो है दर्जात और बुलंद हो गए, अगर हमारे पीठ पीछे उसने हमारी बुराइयां की हैं तो उसने अपना तो नुकसान कर लिया लेकिन हमारा तो फायदा ही ना कर गया है, हमारा क्या नुकसान हुआ उसके अंदर। जो हम ये सोच कर रहे हैं कि कोई आदमी हमारे खिलाफ जादू करा रहा है तो ये करा रहा है वो करा रहा है, ठीक है उसने कराया होगा कोई बात नहीं है, हमारा अगर खुद थोड़ा सा नुकसान भी हो गया तो कोई बात नहीं, लेकिन हमारे खिलाफ जो उसने ये किया है तो अपनी नेकियां तो हमको दे देगा, क़यामत के दिन हमारे काम आएंगी, ये सोच पैदा कर ले तो इससे इंसान के अंदर सुकून हो जाता है, इत्मीनान आ जाता है और वो परेशानी जो थी मेरे भाइयों उसकी वो कम हो जाती है, खुद इंसान के अंदर उसका अपना आप उसे खुशी महसूस होती है अंदर से और परेशानियों का मामला कम हो जाता है। यही चीज हम आज के इस पूरे खुतबे में आपके सामने जो है पेश करना चाह रहे थे। ये वहम और शक की बीमारी मेरे भाइयों बहुत ही खराब बीमारी होती है, इसको पहले ही मरहले पर खत्म कर देना चाहिए, जिसका तरीका भी हमने खुतबे के दरमियान जब वो बातें जिक्र की तो आपके सामने पेश की। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व ताला हम सबको तमाम बीमारियों से महफूज रखे, ख़ास तरीके से वहम और शक की इस बीमारी से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे। आमीन। अकूलु क़ौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइल मोमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूर रहीम वरब्बुल हलीम।